आज के बाद बिस्तर पर जाने से पहले बस इतना सा मेथी दाना, इतनी सौंफ, इतना जीरा और इतना सा अजवाइन पानी के अंदर भिगोना बिल्कुल मत भूलना। मैंने बहुत बार अनुभव किया है कि जीवन में बहुत सिंपल चीजें ही सबसे कमाल का परिणाम देती है। अब आप इस कमाल के ड्रिंक को ही ले लीजिए। सुबह उठते ही खाली पेट इस पानी को इतना उबाले कि इसकी मात्रा आधी रह जाए। मैं पूरे यकीन के साथ ये बात कहने के लिए तैयार हूं, अगर कोई 30 दिन भी इसे नियम के साथ प्रयोग तो कर लेता है तो उसके शरीर में एड़ी से लेकर चोटी तक किसी भी जोड़ में दर्द की शिकायत हो, उसमें लाभ